दोस्तों, इस चोर को ये पुलिस वाला गिरफ्तार कर लिया होता है। अब इस चोर को रास्ते में पेशाब लग जाता है। पुलिस वाला से हाथ जोड़कर बोलता है, सर बहुत जोर की लगी है। अब पुलिस वाला को रहम आ जाता है और पेशाब करने का इजाजत दे देता है और ये पुलिस वाला कई बात करने में बिजी होता है। दोस्तों, देखना ये चोर पुलिस वाला को कैसे मोए मोए कराता है। लेकिन उसको देखने से पहले प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कॉमेंट में आज कितना तारीख है बता दो। अब ये चोर रस्सी को खोलकर गाड़ी में बांध देता है और वहाँ से फरार हो जाता है। अब पुलिस वाला रस्सी को खींचता है तो मोए मोए हो जाता है।